गांव के सिरे पर टूटे फूटे कच्चे घर में रहता था भोला, एक गरीब किसान जिसके सपने आसमान जितने बड़े और जेब उतनी ही खाली थी। उसके पास कुछ भीगा जमीन थी, लेकिन पिछले 2 साल से बारिश ने जैसे उस गांव से रिश्ता तोड़ लिया था। खेत की मिट्टी पर दरारें ऐसे पड़ी थीं मानो किसी ने उसकी रग रग में सूखा भर दिया हो। घर की हालत खेत से भी बुरी थी। बर्तन में सिर्फ हवा, चूल्हे में ठंडा राख और बच्चों की आंखों में भूख का डर। पत्नी अपनी आधी रोटी चुपचाप बच्चों की थाली में रख देती और भोला रात को करवट बदलते हुए छत की तरफ देखता। हे भगवान, क्या मेहनत करने वालों के हिस्से में सिर्फ इंतजार ही लिखा है? एक दिन जब घर में एक मुट्ठी आटा भी ना बचा, भोला बाजार गया। दुकानदार ने कठोर आवाज में कहा, भोला, पुराना हिसाब चुकाओ, फिर सामान मिलेगा। भोला की आंखें नम हो गई, लेकिन उसने सिर ऊंचा रखकर कहा, बस इस बार मदद कर दे भाई, फसल आई तो सबसे पहले तेरा कर्ज उतारूंगा। दुकानदार ने थोड़ी देर देखा, फिर चुपचाप आटे का छोटा थैला उसकी ओर बढ़ा दिया। शाम ढल रही थी। भोला खेत के किनारे बैठा आसमान को देख रहा था। अचानक दूर से काले बादल उमड़ने लगे। हवा में गीली मिट्टी की पहली महक आई और फिर बूंदें गिरने लगीं, पहले धीरे फिर तेज, जैसे भगवान ने उसके आंसू लौटा दिए हों। भोला मिट्टी में घुटनों के बल बैठ गया, दोनों हथेलियों में पानी भरकर माथे से लगाया। उसके चेहरे पर मुस्कान थी, लेकिन आंखों से आंसू बह रहे थे। ये सिर्फ बारिश नहीं थी, ये उसके टूटते सपनों में बोया गया नया विश्वास था। उस रात घर में चूल्हा जला, रोटियों की महक फैली, बच्चे हंसते हुए खा रहे थे, पत्नी की आंखों में चमक थी। भोला ने थाली रखते हुए कहा, अब की बार खेत सुनहरे होंगे और हमारे घर में कोई भूखा नहीं रहेगा। बारिश बाहर अब भी जारी थी, लेकिन अंदर उम्मीद, मेहनत और विश्वास का दीपक जल चुका था। सीख, किसान की तरह बनो। चाहे मौसम साथ दे या ना दे, बीज हमेशा बोते रहो, क्योंकि उम्मीद का बीज ही फसल बनता है।